यहूदी अहले किताब से इस कब बने इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे इसराइल यानी कि याकूब सलाम से लेके इस तक का सफ़र इन लोगों को कुरान ने किन नामों से पुकारा है इसराइल इख्वत यूसुफ़ बनी इसराइल और यहूदी जानेंगे इस वीडियो के अंदर कि कुरान ने कब और क्यों इन नामों का इस्तेमाल किया तो इसराइल ये याकूब सलाम का नाम है कहानी तो शुरू होती है याकूब सलाम से लेकिन हम इससे थोड़ा और पीछे जाएंगे इब्राहीम सलाम के ज़माने में जिनकी दो औलादें थी इसहाक और इस्माइल इब्राहीम आलम को औलाद देर उम्र में हुई चाहे वह हाजरा से हो या फिर सारा से हो इस्मा पैदा हुए हाजरा सलाम से मक्का के अंदर उस जमाने में इस जगह का नाम था हिजाज़ और सारा आलाम से इसहाक इसहाकलम पैदा हुए कनान के अंदर जो कि आज फ़लस्तीन का एरिया कहलाता है इब्राहिम आलम जो कि बहुत ही बड़े नबी गुजरे हैं जिन्होंने अपना सफ़र शुरू किया था इराक़ से बाद में होते हुए फ़लस्तीन कनान पहुंचे इजिप्ट पहुंचे मक्का पहुंचे दोबारा फ़लस्त फलस्तीन पहुंचे और आज यहाँ पर उनकी कब्र मौजूद है तो यहाँ से डिवीज़न शुरू होता है इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम का याद रखना ये डिवीज़न आगे चल के हमें काम आएगा अब नस्ल आगे बढ़ती है इसहाक अलैहिस्सलाम के नस्ल में पैदा होते हैं इसराइल यानी कि याकूब अलैहिस्सलाम याकूब सलाम के बारह बेटे थे दस एक बीवी से और दो दूसरी बीवी से यानी कि ये दो भाई और दस भाई आपस में सौतेले भाई थे और इसी सौतेलेपन पन ने आपस के अंदर नफ़रत को पैदा किया जलन को पैदा किया जिसकी बिना पर क्या हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम के दस बेटों ने प्लान बनाया यूसुफ अलैहिस्सलाम को मार देने का सलाम को इन्होंने कुएं के अंदर डाल दिया और अब्बा को आके कहा कि भेड़िए ने इसे खा लिया यूसुफ सलाम को तो उठा के एक कबीला लेके चला गया अपने साथ इजिप्ट के अंदर यूसुफ आल सलाम मिस्र के अंदर बड़े हुए और आगे चल के वहाँ के अजीज़ बने मलिक बने बादशाह बने यूसुफ सलाम का एक अलग से वाक़ है उनकी पूरी एक सूरत कुरान के अंदर मौजूद है और बहुत ही दिलचस्प और अनोखा वाक़ है कुरान ने इसे बेहतरीन वाकया बताया है जब यूसुफ सलाम बादशाह बने कहत साली हुई लोग आने लगे सलाम के पास में अनाज मांगने के लिए वैसे ही याकूब आलाम ने अपने बेटों को भेजा कि जाओ मिस्र के बादशाह के पास अनाज मांग के ले आओ जब ये ग्यारह भाई कनान से मिस्र की तरफ आए तो ये लोग फ़ेमस नहीं थे फेमस थे दो लोग एक तो याकूब इसराइल के नाम से और यहाँ मिस्र के अंदर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो कि बादशाह थे अज़ीज़ थे मलिक थे अब जब ये लोग आए तो कुरान ने इनके लिए कौन सा लफ्ज इस्तेमाल किया वजा अखवतफ़लआल फ़ारम वहमलह उनके रोन कि जब यूसुफ़ के भाई आए यहाँ पर ऐसा नहीं कहा कि याकूब के बेटे आए बनी इसराइल नहीं कहा बल्कि कहा यूसुफ़ के भाई आए क्योंकि मिस्र के अंदर यूसुफ सलाम फ़ेमस थे तो फ़ेमस के ज़रिए से इन लोगों को पुकारा तो इनका सबसे पहला नाम जो पुकारा गया कुरान के अंदर इखवत तो यूसुफ़ यानि कि यूसुफ़ के भाई अब जब यूसुफ सलाम का यह वाक़ पूरा हो गया भाइयों ने आपस के अंदर माफ़ी मांग ली तो यूसुफ़ यूसफ्लम ने कहा कि जाओ अब्बा को भी यहाँ पर साथ में ले आओ तो ये लोग याकूब आलम उनकी अहलिया और ये ग्यारह बेटे और भी कुछ रिश्तेदार साथ में आए कुल सेवनटी फाइव लोग यहाँ मिस्र के अंदर आए अब मिस्र के अंदर यानि कि इजिप्ट के अंदर दो पॉलिटिशन पार्टी थी एक तो वहाँ की लोकल पार्टी थी जिसे किबती पार्टी कहा जाता है और किब्बी पार्टी का जो बादशाह बनता था उसे फिराउन कहा जाता था और एक दूसरी पार्टी थी जो कि कनान यानी कि फ़लस्तन से आके यहाँ पर सेट हो चुकी थी उनके अंदर से अगर कोई बादशाह बनता तो उसे मलिक कहा जाता अजीज कहा जाता कुरान ने इन दोनों लफ्ज़ को भी इस्तेमाल किया है जब याकूब आसमाम मिस्र के अंदर आए तो उस वक्त हुकूमत थी अजीज बादशाह इसी वजह से जब यूसुफ़ल के भाई यहाँ पर आए मिस्र के अंदर अनाज लेने के लिए तो उन्होंने कहा या अयल अज़ीज़ मसना बादशाह हमको तंग दस्ती ने पकड़ लिया भूख ने पकड़ लिया हम आपके पास अनाज के लिए आए हैं तो यहाँ पर अजीज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया और दूसरी जगह मलिक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है तो जब याकूब आए तो यहाँ पर हुकूमत थी अजीज़ की मलिक की यानी कि जो पार्टी जो कनान से आके यहाँ पर बसी हुई थी उन्हीं का बादशाह यहाँ पर रूल कर रहा था तो इसी वजह से ये लोग यहाँ पर आके अच्छे से सेट हो गए और 400 साल का अरसा गुज़रा अब इन लोगों ने जो याकूब के बेटे आए थे इन लोगों ने अपनी नस्लों को बढ़ाया बिज़नेस को बढ़ाया और यहाँ पर खूब मेहनत की अब ये लोग फ़ेमस हो चुके थे याकूब आलाम के बेटे के नाम से क्योंकि जब ये लोग यहाँ पर आके बसे तो लोग इन्हें कहने लगे ओ याकूब के बेटे ओ इसराइल के बेटे तो कुरान ने इस वक्त इन लोगों को पुकारा या बनी इसराइल 400 साल का ऐसा यहाँ पर गुजर चुका ये लोग आराम से यहाँ पर रह रहे थे लेकिन जब भी कोई बाहर से आके यहाँ पर बिजनेस करता है सेट होता है तो लोकल लोगों को हमेशा खलता है जो इमिग्रेशन लोग होते हैं उनसे हमेशा जलन होती है कि ये बाहर से आके कैसे तरक्की कर गए हम यहाँ पर सालों से हैं हमारे पास में जॉब नहीं है वैसे ही जो मिस्र के लोकल लोग थे जिसे किबती कहा जाता था इन लोगों ने बगावत शुरू की और इन लोगों को मारना शुरू किया और यहाँ पर अपना बादशाह बना दिया एंट्री होती है फिराउन की अब फ़िर ने क्या किया जो लोग बाहर से आके बसे हुए थे उन लोगों को निकालना शुरू किया उनके बच्चों को मारना शुरू किया उन पर जुल्म करना शुरू किया जैसे कि न्यूज़ के अंदर आज हम यही देख रहे हैं कि यू के, के प्रेसिडेंट ने क्या किया बाहर से जो लोग आके बसे थे उन लोगों को निकालना शुरू किया उन लोगों पर सख्ती करना शुरू की वैसे ही फ़िरौन ने यहाँ पर शुरू किया अब यहाँ पर एंट्री होती है मूसा सलाम की फ़िरौन के मुकाबले के लिए मूसा सलाम का भी एक अलग वाक़ा है मूसा सलाम बड़े हुए फ़िरौन से मुकाबला किया अब इन लोगों को जो बनी इसराइल थे जो याकूब आलाम के औलाद थे जो मूसा आसमाम के मानने वाले थे मूसा सलाम ने इन लोगों को फिरौन से बचाते हुए मिस्र से निकाला और दोबारा ले जाने लगे कनान की तरफ़ यानी कि फलस्तीन की तरफ अरुद मुकदसा की तरफ रास्ते के अंदर इन लोगों ने बहुत सारी नाफरमानियाँ की मूँ सलाम की भी अल्लाह ताला की भी तो अल्लाह ताला ने इन लोगों को अर्द मुकदसा से भटका दिया चालीस साल तक ये लोग अर्द मुकदसा से भटके हुए रहे यानी कि ये एंटर ना हो पाए अर्द मुकदसा के अंदर इन्हें वो जगह मिली ही नहीं वीडियो में आप लोगों को बताऊँ मैं वहाँ पर जा चुका हूँ ये पूरा एक चटियल मैदान है और इसी चालीस साल के अरसे के अंदर मूँ सलाम का इंतकाल हो जाता है तो ये पॉइंट याद रखना कि इन्होंने फिरौन का ज़माना देखा है जुल्म करते हुए बादशाहत करते हुए लोगों को कत्ल करते हुए मारते हुए और मिस्र तो एक बड़ी कंट्री थी फिरौन उसका बादशाह था वहाँ के कैदियों को भी अच्छा अच्छा खाना मिलता था जब मूसा सलाम ने रास्ते के अंदर इन्हें मन सलवा उतारा कि रोज़ाना एक ही तरह का खाना तो ये लोग कहने लगे कि उससे अच्छा खाना तो वहाँ कैद के अंदर था अब अबूषा सलाम अरद मुक़दसा के अंदर दाखिल ना हो पाए अब मूसा सलाम के इंतकाल के बाद में यूशा सलाम ने उस कौम के साथ में लड़ा जिसे कुरान में जिक्र किया गया है और लड़ते हुए फलस्तीन के अंदर कनान के अंदर अरद मुक़दसा के अंदर दाखिल हुए फिर यूशा सलाम के इंतकाल के बाद में ये पूरे कबीले बिखर जाते हैं और ऐसे 230 साल गुजर जाते हैं नबी होते हैं इस वक्त सामोलाम ये लोग सामो साम के पास जाते हैं कि हमें कोई लीडर चाहिए कोई हुक्म करने वाला चाहिए कोई हुकुमरान चाहिए तो सामो साम साउल को बादशाह बना देते हैं साउल के बाद में दाऊद सलाम बादशाह बनते हैं उनके बाद में सुलेमान सलेमानसम बादशाह बनते हैं अब सलेमान सलाम के इंतकाल के बाद में उनका बेटा रहबाम की एंट्री होती है जो कि एक ालिम बादशाह था रहब जो कि एक बहुत ही ालिम बादशाह था इसने लोगों पर जुल्म करना शुरू किया लोगों को मारना शुरू किया ज़बरदस्ती करना शुरू की तो अब ये यहूदियों ने दूसरे फ़िरौन को देखा एक फिरौन तो मूसा सलाम के ज़माने में इन्होंने देखा अब ये था दूसरा फ़िरौन दूसरा हुकुम करने वाला दूसरा जुल्म करने वाला तो जो बारह कबीले थे उनमें से दस कबीले ने इसको बादशाह नहीं माना इसके बादशाहत को इनकार कर दिया और ये लोग चले गए फ़लस्ती के शिमाली जानब में और उस जगह का नाम रखा ममलकत इसराइल दो कबीलों ने रहबाम का साथ दिया यहूदा और शमाउन ये लोग रहबाम के साथ में हर चीज़ के अंदर मदद करने लगे और जुल्म के अंदर भी इसका साथ देने लगे और ये जो दो कबीले रहबाम के साथ में रह रहे थे इन्होंने उस जगह का नाम रखा था ममलकत यहूदा जो दस कबीले थे उन्होंने उस जगह का नाम रखा था याकूब आलाम के नाम के ऊपर ममलकत इसराइल और ये जो दो कबीले थे इन्होंने याकूब सलाम के नाम के ऊपर नाम नहीं रखा बल्कि जो याकूब सलाम की औलाद थी यहूदा उसके नाम के ऊपर नाम रखा ममलकत यहूदा अब यहाँ पर एंट्री होती है इराक़ के अस्करी हुकूमत की इन लोगों ने हमला कर दिया उन दस कबीलों के ऊपर जो के बसे हुए थे शिमाली जानब पर और उस जगह का नाम रखा था इन्होंने ममलकत इसराइल जब इन्होंने हमला किया तो वो दस कबीले वहाँ से बिखर गए और फलस्तीन को छोड़ के चले गए कुछ लोग चले गए अफगानिस्तान कुछ लोग चले गए हिंदुस्तान और एशिया के अंदर बिखर गए उसके बाद में इराक में दूसरी हुकूमत आती है बाबुल ये दोबारा हमला करते हैं कनान के ऊपर और इस वक्त में उन दो कबीलों के ऊपर हमला करते हैं जो कि रहबाम के साथ में थे यानी कि यहूदा और शमून और ये इराक़ की हुकूमत बाबुल हुकूमत इन लोगों को कैदी बनाकर अपने साथ इराक ले आती है अब जब ये लोग कैदी बन के इराक़ में रहने लगे क्योंकि ये ममलकत यहूदा के कैदी थे तो इराक में इन्हें यहूदी कहा जाने लगा इनके मजहब यहूदी की वजह से नहीं बल्कि उस जगह का नाम यहूदी था इसी वजह से इन्हें यहूदी कहा जाने लगा जैसे कि हम अगर किसी दूसरे देश के अंदर जाके काम करें तो वहाँ पर हमें लोग हिंदुस्तानी कहते हैं इंडिया के अंदर तो हमें कोई हिंदुस्तानी नहीं कहेगा लेकिन दूसरे देश के अंदर अगर हम जाएँगे तो वहाँ पर आपको इंडियन या फिर हिंदुस्तानी कहकर पुकारा जाएगा वैसे ही इन लोगों को पकड़ा गया था यहूदी ममलकत से तो इन लोगों को यहूदी कहने जाने लगा अब यहाँ पर इन्होंने इराक के बादशाह का जुम देखा था पहले नंबर पे हो गया फिरौन दूसरे नंबर पे हो गया रहबाम और तीसरे नंबर पे हो गया इराक अब पावर के अंदर आता है ईरान ईरान हमला कर देता है इराक के ऊपर और जो कैदी होते हैं यहूदी उन लोगों से कहता है अगर तुम्हें जाना है वापस कनान की तरफ तो तुम जा सकते हो तो उनमें से तीन ग्रुप बने एक तो जिन्होंने हमेशा जुल्म का साथ दिया था रहबाम का साथ दिया था वो लोग चले गए फ़लस्तन में कनान में और वहाँ जाके बसे बदले की आग में उन्होंने प्लान शुरू किया और कुछ लोग ईरान के अंदर ही बसे रहे वो आज भी ईरान के अंदर सेटल है और उनमें से जो अहले इल्म थे जो किताब को पढ़ने वाले थे उन्होंने सोचा कि हम दोबारा वहाँ जा सब चीज़ शुरू करेंगे पहले से उससे अच्छा क्यों ना ऐसी जगह पर चले जाए जहाँ पर नबी आने वाला है आखिरी नबी आने वाला है तो कुछ लोग यहाँ पर मदीना पहुँच गए और मदीना में आके सेटल हो गए और ये बात है ईसी सलाम से 500 साल पहले की और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल पहले यहूदी मदीना के अंदर आके सेट हो गए नबी के इंतज़ार में तो अभी आपको कुछ हद तक के समझ में आ गया होगा कि जायनस्सम की शुरुआत कहाँ से हुई और यह भी समझ में आ गया होगा कि बनी इसराइल को बनी इसराइल क्यों नहीं कहा जाता यहूदी क्यों कहा जाता है और वो जो दस कबीले थे दुनिया के अंदर बिखर गए वो आगे चल के आखिरी नबी को मानने वाले बने मुसलमान बने और जो दो कबीले थे उसके अंदर तीन ग्रुप हो चुके एक तो अहले किताब का जो कि मदीना आ गए थे दूसरे जो जैन इस कस्म के लोग थे जिन्होंने फिरौन को देखा था रहबाम को देखा था वो लोग वापस से कनान चले गए फ़लस्तन चले गए और एक तीसरा ग्रुप जो कि ईरान के अंदर ही सेटल हो गया अब ये लोग दोबारा फ़लस्तन पहुँच के इन्हें पाँच साल हो चुके थे एंट्री होती है ईसा आलम की इन्हें लगा कि हम अहले किताब है ईसा सलाम हमारे साथ में रहेंगे हमारे फेवर के अंदर बात करेंगे और हमारे लीडर बनेंगे लेकिन जो कि इनकी जहनीत थी जायनस की जो इन्होंने सीखी थी रहबाम के ज़रिए से जो इन्होंने सीखी थी इराक़ के अंदर तो यही चीज़ इन्होंने यहाँ पर करना शुरू की थी इसी वजह से ईसा सलाम इनके ख़िलाफ़ बोलने लगे इनके बुरे आमाल के ख़िलाफ़ बोलने लगे और अल्लाह का पैगाम देने लगे तो इन्होंने रोमान अम्पायर के साथ में मिलकर ईसा ईसी सलाम को कत्ल करने का प्लान बनाया अब कुरान ने जब इन्हें पुकारा इनके वाक़े को बयान किया तो यहाँ पर यहूदी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया क्योंकि ये लोग फ़ेमस हो चुके थे यहूदी के नाम से तो अब हमारे पास में तीनों नाम आ चुके हैं इखवत यूसुफ़ यूसुफ़ यूसुफ़ल के ज़माने में इन्हें इख़वत यूसुफ़ पुकारा गया और मूसा सलाम के ज़माने से ले कर सलेमानसम के ज़माने तक के इन्हें बनी इसराइल कहकर पुकारा गया और ईसा आसमाम से आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इन्हें यहूदी कहकर पुकारा गया तो कुरान ने जब भी इनका वाक़ा बताया तो उसी नाम का इस्तेमाल किया जिस नाम से उस ज़माने के अंदर वो लोग फेमस थे अब अबीसा सलाम का वाक़ तो गुज़र गया अब जो यहूदी यहाँ मदीना में आके बसे हुए थे जो कि अहले इल्म थे अहले किताब थे आखिरी नबी का इंतज़ार कर रहे थे उनका वाक्य क्या हुआ अबीसी का वाक़ गुजर जाने के बाद में 500 साल गुज़र चुके थे तो जो यहूदी यहाँ मदीना में आके सेटल हो चुके थे जो कि पहले किताब थे पहले इलम थे और आखिरी नबी का इंतज़ार कर रहे थे पाँच साल के बाद में पैदा होते हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के अंदर और मदीना के अंदर हज़ार साल से बसे हुए यहूदी अरब को हमेशा कहा करते थे कि हमारा नबी आने वाला है यहाँ पर जिसका अंजाम जिसका नतीजा ये हुआ कि मदीना के जो अरब थे उनके दिलों में नबी की अहमियत बस गई जैसे ही नबी मदीना में आए ये लोग इस्तबाल के लिए बाहर निकले और ईमान कबूल कर लिया अब उस जमाने में बहुत सारे अहले किताब अहले इल्म और राहिब मदीना के अंदर हुआ करते थे जिन्होंने देख कर पहचान लिया कि ये नबी है और आखिरी नबी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद में इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किए कुफार मक्का के ज़रिए से इनसे सवाल कराए कि जाओ जाके नबी से ये बातें पूछो पूछो कि असहाब कहफ की तादाद कितनी थी अगर ये सच्चे नबी है तो आपको जवाब दे देंगे पूछो कि रूह किसे कहते हैं पूछो कि जुल्लैन कौन था तो इन्होंने ये सवाल वसल्लम से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब दिए कुरान के अंदर वही के जरिए से अल्लाह ताला ने इनके जवाब भेजे आज भी कुरान के अंदर ये जवाब मौजूद है तो इन्हें यकीन हो चुका था कि ये आखिरी नबी है सच्चे नबी है लेकिन उसके बावजूद इन्होंने नबी को नहीं माना क्योंकि जो जायन इस किस्म के यहूदी जो फलस्त जाके बसे हुए थे जिन्होंने ईसा का कतला का प्लान बनाया था वो लोग भी यहाँ मदीना आए थे क्योंकि मदीना के अंदर यहूदियों की कम्युनिटी बहुत ही बड़ी हो चुकी थी बिजनेस बहुत ही बड़ा हो चुका था तो ये लोग भी यहाँ आकर बस गए थे अब जो कुछ अहले किताब थे जो कि इल्म थे कुछ लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी माना और ईमान ले आए जब ये लोग नबी को मानने लगे तो इन्होंने वही बात निकाली जो आपको मैंने शुरू में बताया, डिवीज़न इस्माइल और इसहाक सलाम का डिवीज़न कि ये तो इस्माइल के औलाद में आया है और हमारे तमाम नबी इसहाक के औलाद में आए हैं और ऐसा कहकर इन लोगों ने यह अहल किताब को भी बहका दिया क्योंकि अगर ये अहल किताब अहल इल्म नबी को मान लेते तो पूरे यहूदी कम्युनिटी को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना पड़ता और इनके सामने झुकना पड़ता क्योंकि इन्हें चाहिए था पावर तो इन्होंने नबी को रिजेक्ट कर दिया फिर जंग खैबर के अंदर इन्हें जलील करके मदीना से निकाला गया तो हमारे दिमाग में सवाल आता है कि यह अहले किताब से जाइनस कब बने और ये आज नहीं बने बल्कि ये बन चुके थे रहबाम के ज़माने से सलेमानसम का जो बेटा था रहबाम जो कि ालिम बादशाह था उस ज़माने से ये लोग जाइनिस बन चुके थे और बनी इसराइल का जाइनस में से कुछ लेना देना नहीं उसमें एक कबीला था यहूदी जो कि आपने देखा तारीख के अंदर तीन ग्रुप हो चुके थे उसमें से एक ग्रुप जो कि जाइनिस बना रहा आज तक के वही ग्रुप जाइनस कहलाता है तो आपने देखा कि यूसुफ सलाम के भाई कौन थे बनी इसराइल कौन थे और यहूदी कौन थे और यहूदियों में से जाइनस कौन है तो ये थी तारीख इसराइल इख्वत यूसुफ़ बनी इसराइल और यहूदी और इन्हीं में से एक कॉम निकली है जिसे आज दुनिया पुकारती है जायनिस